ना छोटू क्या खाता है? ओके रोल। रोटी या चावल? रोलिंग। वैसे छोटू क्या खाता है? गोमुख भैया तो दोनों ही चीजें खाते हैं। वैसे फूफा जी ये बताइए कि आप मीठे में क्या लेंगे? रसमलाई या गुलाब जामुन? दोनों। अगर छोटू दोनों चीजें खा सकता है तो हम क्यों नहीं खा सकते हैं? और देखिए खाने के बाद यानी कि मीठे खाने के बाद हमें मीठी नींद आती है। तो मुझे ये बताइए कि छोटू का कमरा किस तरफ है? ओके थोड़ा हाथ कट गया चाहिए। हाँ चलिए मैं अपनी लाइन ले लूं फिर से? हाँ ये रोल। तो कहाँ से वहाँ खाते पे वहाँ पे वहां से खुली। हाँ ठीक है। मीठे में आप क्या लेंगे तो फ्लो में आ जाए। वो है। रोल। गोभी Action. ये दोनों चीजें खाते हैं इधर ये बताइए। हाँ रोल। और उधर। रोलिंग। एक्शन। आप इधर से इधर आ जाइए फिर यहाँ से मैं लाइन शुरू अच्छा ऐसा है। गोमुख भैया तो दोनों ही चीजें खाते हैं। वैसे फूफा जी ये बताइए कि आप मीठे में क्या लेंगे? दोनों। रसमलाई या गुलाब जामुन? दोनों। अगर छोटू दोनों चीजें खा सकता है तो हम क्यों नहीं खा सकते हैं? वैसे देखिए मीठे खाने के बाद हमें मीठी नींद आती है, हैं? तो एक बात बताइए कि छोटू का कमरा किस तरफ है? ठीक है। ओ या लीजिए। देखो एक बात कान खोलकर सुन लो। हम जब सो रहे हैं तब कोई भी हमें डिस्टरबेंस नहीं चाहिए। नहीं। सिर्फ छोटी सी आवाज में किशोर कुमार जी के गाने लगा दीजिएगा। हाँ जी। जी जी जी। और पानी कमरे में भिजवा दीजिएगा। जी फूफा जी। नहीं भैया मेहमान है ना।